2 Timothy and chapter 1. दूसरा तिमोथी की पुस्तक और उसका पहला अध्याय. 2 Timothy chapter 1 and verse 7. It's a very familiar scripture portion for us. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. क्योंकि परमेश्वर ने हमें भय की आत्मा नहीं परंतु कुदरत और प्रेम और तरबियत की आत्मा दी है. Yes, God has not given unto us a spirit of fear. एक भय की आत्मा उसने नहीं दी. You know that word fear, in certain translation, says God has not given unto us a spirit of discouragement. और ये शब्द जो कि भय का है, कई अनुवादों में इस प्रकार से बतलाया गया है कि परमेश्वर ने हमें निराशाजनक आत्मा नहीं दी. You know, God has not given us a spirit of discouragement. और परमेश्वर ने एक निराशाजनक आत्मा हमें नहीं दी है. You know, the Lord has been laying this word for a time upon my heart. और परमेश्वर मेरे हृदय पर यह वचन कुछ समय से देता रहा. And he prompted me to share this. और उसने मेरे को even this morning with us. प्रेरणा दी कि मैं आज सुबह इस वचन को बांटूं. You know, God has not given us the spirit of discouragement. परमेश्वर ने हमें निराशाजनक आत्मा नहीं दी है. You know, but He has given unto us a spirit of power and of love and of sound mind, a spirit of discipline. और उसने हमें वो आत्मा दी है जो कि सही है, जो कि समर्थी है और जो कि अनुशासित है. You know, at the Amplified says like this, for God did not give us a spirit of timidity or cowardice or craven and cringing and frowning fear, but He has given us a spirit of power and of love and of calm and well-balanced mind, discipline and self-control. So we see that God has not given us a spirit of discouragement. तो हम देखते हैं कि परमेश्वर ने हमें ऐसी आत्मा नहीं दी जो कि निराशाजनक है. A spirit of timidity or cowardice. और ऐसी आत्मा नहीं दी जो कि डरपोक है. You know, and a frowning fear. और जो कि भय को लाती है. You know, but God has given unto us a spirit of power and of love. And a well-balanced mind and discipline and self-control. परंतु परमेश्वर ने हमें वो आत्मा दी है जो कि बहुत ही संतुलित है और जो कि सही है और जो कि संयम से भरी है. So I'm not going into many things which are mentioned in this verse, but the Lord has laid this word discouragement to share with us. और ये सारे शब्द जो यहाँ पर जिनका वर्णन है उसमें मैं नहीं जा रहा. And I want to ask a question: Is there anyone here who does not know what is discouragement? और क्या कोई व्यक्ति यहाँ पर है जो कि ये नहीं जानता कि निराशाजनक होना क्या है? Anybody who has never experienced what is discouragement? और कोई ऐसा व्यक्ति जिसने कभी अनुभव नहीं किया कि निराशाजनक बात क्या है? And I thank God there is nobody here. All right, so I have the right congregation today morning. और एक अच्छा समूह हमारे पास है आज सुबह. So may we hear very carefully to what God has to say. तो हम बड़ी सावधानी से सुने कि परमेश्वर ने हमसे क्या कहना है. Since all discouragement और सारी निराशाजनक बातें and all downheartedness और हर एक वो चीज जो कि हृदय को दबा देती है come from one source और वो एक ही स्रोत से निकलते हैं. And that is sin और वो पाप है. If there was no sin in the world, there would be no discouragement. और यदि संसार में पाप ना होता तो कोई निराशा नहीं होती. So this is the real root of it. और यही उसकी जड़ है. He who does not know sin or what is sin cannot possibly be ever discouraged in life. और वो व्यक्ति जो पाप को नहीं जानता और पाप को नहीं देखा तो वो अपने जीवन में कभी भी निराश नहीं हो सकता.
So we need to know one thing, that this is the root of it. तो एक चीज हमें जान लेनी है कि यही उसकी जड़ है. So the real cause for discouragement is sin. तो वास्तविक कारण निराशा का पाप है. So when we say sin, we may frown at it because I have not done great sins, then how is that I am discouraged? और यदि हम पाप की बात करें तो हमें हम क्रोधित हो जाएंगे क्योंकि मैंने कभी कोई ऐसा पाप नहीं किया. परंतु सावधानी से सुनो. Our disobedience, हमारी अनाज्ञाकारिता, and our insensitivities, और हमारी असंवेदनशीलता, can bring discouragements to our lives. वो हमारे जीवनों में निराशा को ला yes. सकती है. So disobedience is nothing but sin. और अनाज्ञाकारिता और कुछ नहीं परंतु पाप है. Is disobedience other than sin? क्या अनाज्ञाकारिता पाप से अलग है? So when we hear about sin, we think of some great list of sins that we already have in our memory. और यदि हम पाप के बारे में सोचते हैं तो बहुत महान पापों के बारे में हमें सोचना पड़ता है जो हमारे याददाश्त में. As far as God is concerned, every disobedience is sin. जहां तक परमेश्वर का संबंध है, हर एक अनाज्ञाकारिता पाप है. So our disobediences and our insensitivities can bring discouragements. तो हमारी अनाज्ञाकारिताएं और असंवेदनशीलताएं हमें निराश कर सकती हैं. Basically, therefore, it relates to sin. That's what I'm trying to say. और बुनियादी रूप से हम देखते हैं कि ये चीजें पाप से ही संबंधित हैं. However, the good news is this. और चाहे वो अच्छी खबर ये है. You know, it is not necessary that God's people be discouraged. और ऐसा जरूरी नहीं कि परमेश्वर के लोग निराश हो जाएं. Even if one would have situations, और यदि किसी की सामने परिस्थितियां आती हैं, even if one would have such conditions in life, और या जीवन की ऐसी परिस्थितियां उसके सामने हैं, you know what God's word says to us is that there is no reason why you and I as God's children should be in a place of discouragement. तो तब भी परमेश्वर का वचन हमें ये कहता है yeah. कि कोई ऐसा कारण नहीं कि आप और मैं परिस्थितियों में निराश हो जाएं. You know, that's why Paul is writing to Timothy here. और इसी कारण से पौलुस तिमोथी को यहाँ लिखता है. Now remember, Paul is writing this letter to his spiritual son in a time of such a trial and testing and such terrible and difficult times. और इस बात को स्मरण करें कि पौलुस अपने उस आत्मिक पुत्र को ये पत्र yes. तब लिख रहा है जबकि बहुत ही परीक्षा का और कठिन और संकट का you know, समय था. He is just loading him with many things here. और यहाँ पर बहुत सी चीजें वो उसमें भर रहा he says, है. I called you unto remembrance. और वो कहता है कि मैंने तुझे याददाश्त में बुलाया. Oh, he begins with his mother and grandmother and faith in them and you know he just bring it all to him just to say you know that we have no ground to be in discouragement at any time. और यहाँ पर वो दादा और परदादियों को सबको लाकर बतलाता है कि किसी भी चीज में कोई भी ऐसा कारण नहीं कि हम निराश हो जाएं. For God has not given us the spirit of fear. क्योंकि परमेश्वर ने हमें वो भय की आत्मा नहीं दी है. Now listen to these expressions of Paul in chapter 2 of Timothy. और सेकंड तिमोथी चैप्टर 1 सॉरी और पहले तिमोथी और दूसरे पहले दूसरा तिमोथी पहले अध्याय के अंदर I got confused you. All right, सेकंड तिमोथी चैप्टर 1 दूसरा तिमोथी पहले अध्याय के अंदर. लुक एट दिस यूसेज हियर, द एक्सप्रेशन ऑफ पॉल. और देखें किस प्रकार से पौलुस के अभिव्यक्ति यहाँ पर हैं. यू नो आई थैंक गॉड वर्स 3 फॉर I thank God whom I serve from my forefathers with pure conscience that without ceasing I have remembrance of thee. I have remembrance of thee. He says. और जिस परमेश्वर की मैं आराधना करता हूँ साफ दिल से बाप दादा के तौर पर करता हूँ उसका मैं धन्यवाद करता हूँ कि अपनी दुआओं में बिला नागा तुझे याद रखता हूँ. I have remembrance of thee, Timothy. और तिमोथी तुझे मैं अपनी प्रार्थनाओं में याद रखता हूँ. Greatly desiring to see thee. और मैं तेरे को देखने का इच्छुक हूँ. Be mindful of thy tears. और तेरे आंसुओं को याद करके. That I may be filled with joy. कि मैं आनंद से भर जाऊँ. When I call to remembrance the unfeigned faith that is in thee.
और जब मैंने स्मरण किया वो विश्वास जो ना खत्म होने वाला है जो तेरे भीतर है, and verse 6 again, और छठे वचन में, Wherefore I put thee in remembrance, again the word remembrance, और यहाँ पर वो कहता है कि मैं तुझे याद दिलाता हूँ, फिर से याददाश्त की बात आती है, why is Paul loading him with all these remembrances? और पौलुस उसको सारे इन याददाश्तों से क्यों भर रहा है? The reason is this young man is now in the thick of such opposition and challenges. In ministry and life. और कारण यह है कि ये युवक जो है अपने जीवन की सेवकाई के अंदर बहुत ही संकट में है, विरोध में है और बहुत ही कठिनाई में है. And Paul himself is going through these difficult and crucial days even in his life and ministry. और पौलुस भी अपने जीवन और सेवकाई के अंदर बहुत ही नाजुक समय से और दिनों But से गुजर रहा है. One thing I'm able to perceive is But Paul is not in a place of discouragement. और एक चीज जो कि मैं यहाँ पर जान पाया हूँ वो ये है कि पौलुस किसी तरह भी निराश नहीं है. Oh, this man was there in the thick of all that, but never discouraged. और ये व्यक्ति वहाँ पर सारे संकटों और विरोध में था, लेकिन कभी निराश नहीं And हुआ. And then he is encouraging this young man. He says, God has not given unto us the spirit of discouragement. और तब वो उत्साहित करता है इस युवक तिमोती को और कहता है कि परमेश्वर ने हमें वो निराशा की आत्मा नहीं दिया या किसी भय की आत्मा But we have the spirit of love. परंतु हमारे पास वो प्रेम का आत्मा है और अनुशासन का आत्मा That we may move on in the things of God. ताकि हम परमेश्वर की वस्तुओं में आगे बढ़ते चले जाएं. So I want to tell you one thing, saints of God. और एक चीज जो मैं कहना चाहता हूँ परमेश्वर You don't have to be discouraged. कि आपने कभी भी निराश नहीं होना है. Even if there are situations around us. और यदि चारों ओर परिस्थितियां भी क्यों ना Even if there have been failures in your life. और जब कि आपके जीवन में निराश वो नाकामियां भी क्यों ना Even if you have failed the Lord. और यहाँ तक कि प्रभु को भी नाकाम आपने कर दिया इवन इफ यू हैव बीन इनसेंसिटिव और आप असंवेदनशील भी रहे इवन इफ यू हैव डिसोबेड गॉड और यदि आपने परमेश्वर की अनाज्ञाकारी भी की वन थिंग द लॉर्ड वांट्स टू कन्वे टू अस दिस मॉर्निंग इज और एक चीज जो प्रभु हमें बतलाना चाहता है आज सुबह वो ये है दैट इवन इन सच कंडीशन कि ऐसी परिस्थितियों में भी गॉड्स वर्ड इज दैट वी आर नॉट टू बी अंडर और अंडर डिस्करेजमेंट और परमेश्वर का वचन हमें बतलाता है कि हमें उस निराशा के तले नहीं आना यू नो गॉड गॉड्स माइंड इज दिस दैट इवन इफ वी हैव फेल्ड हिम इवन इफ वी हैव डिसोबेड हिम इवन इफ वी हैव बीन इनसेंसिटिव इन आवर लाइव्स गॉड सेज डू नॉट बी अंडर डिस्करेजमेंट बट अराइज और परमेश्वर की मंशा हमारे लिए आज ये है yes. कि यदि हमने उसकी अनाज्ञाकारिता की है हमने असंवेदनशीलता की है लेकिन फिर भी Remember, किसी भी प्रकार से हम निराश ना हो Remember one thing, परंतु एक चीज को When याद sin has an upper hand over our lives, और जब पाप का प्रभाव हमारे जीवनों पर होता है then there is always discouragement. और तभी निराशा तभी आती When our failures, जब हमारी नाकामियां ओवरटेक अस हमारे पर प्रभावित Then the result is discouragement. तब उसका परिणाम निराश होता When our disobediences और जब हमारी आज्ञा जब हम पर प्रभावित हो जाते When our insensitive living और जबकि हमारा असंवेदनशील जीना When they overtake us जब वो हम पर प्रभावित होते हैं Then the result is discouragement in our lives और तभी उसका परिणाम हमारे जीवनों में निराशा होती है So God knows that we would be going through situations where we fall we are insensitive and we would even disobey him और परमेश्वर जानता है कि ऐसी परिस्थितियां भी हमारे सामने आ सकती है yes. कि हम गिर सकते हैं हम असंवेदनशील हो सकते हैं अनाज्ञाकारिता हो सकते हैं एंड गॉड हैज लेफ्ट हिज प्रोविजंस फॉर अस और परमेश्वर ने अपने प्रबंध हमारे लिए रखे दैट वी आर नॉट टेकन ओवर बाय सर्कमस्टेंसेस एंड बी इन अ प्लेस ऑफ डिस्करेजमेंट इन आवर लाइफ हालात हम पर प्रभावित ना हो ताकि हम अपने जीवन में निराश हो जाएं इट इज नॉट रिटन इन गॉड्स वर्ड ये परमेश्वर के वचन में नहीं लिखा है दैट डिस्करेज इज द मैन हुज सिन इज फॉरगिवन और निराशजनक वो व्यक्ति है जिसके पाप क्षमा इज दैट व्हाट इज रिटन इन द वर्ड क्या यहाँ बाइबल इट इज नेवर रिटन डिस्करेज इज द मैन
whose sins are forgiven. और कभी भी बाइबल में ये नहीं लिखा है कि निराशजनक वो आदमी है जिसके पाप क्षमा हुआ. But the Bible says, परंतु बाइबल कहती है, Blessed is the man, धन्य है वो व्यक्ति, whose sins are forgiven, जिसके पापों की क्षमा. We read in Psalms 32, और भजन संहिता उसके 32 अध्याय में, It says, How blessed is he whose transgression is forgiven. और वचन कहता है कि कितना धन्य वो व्यक्ति है जिसकी खताएं माफ की गई है. You know, blessed is that man. और धन्य है वो व्यक्ति. Blessed is that man whose insensitivity is forgiven by the Lord. और धन्य वो व्यक्ति है जिसकी असंवेदनशीलता प्रभु ने Blessed क्षमा कर दी है. Blessed is that man whose disobedience is forgiven by the Lord. और धन्य वो व्यक्ति है जिसकी अनाज्ञाकारिता को प्रभु ने क्षमा कर दिया है. Amen. So we see, blessed is the man whose transgressions have been forgiven. तो हम देखते हैं कि धन्य है वो व्यक्ति जिसकी खताएं प्रभु ने माफ कर दी. Amen. Yes or no? Blessed is that man. धन्य है वो व्यक्ति. So a man whose sins have been forgiven, he is not discouraged. तो वो व्यक्ति जिसकी पापों की क्षमा हुई है, वो निराश नहीं है. Tell me now that. Is he discouraged? क्या वो निराश है? If God has forgiven your sin, are you discouraged or are you encouraged? And और यदि परमेश्वर ने आपके पापों की क्षमा की है, तो आप निराशजनक होंगे या उत्साहजनक होंगे? What does that mean? और उसका क्या अर्थ? When a man turns to God, जब एक व्यक्ति परमेश्वर की ओर मुड़ता है, When a man turns to God.